गाइज हमारे 1 लाख सब्सक्राइबर कंप्लीट हो चुका था और पूरे 1 महीने बाद फाइनली आ चुका है हमारा सिल्वर प्ले बटन। तो चलो इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। तो गाइज सबसे पहले हमें मिलता है ब्लैक कलर का फॉर्म, उसके बाद हमें मिलता है एक लेटर, उसके बाद हमें मिलता है चमचमाता सिल्वर प्ले बटन। वैसे नहीं, सब आप लोगों की वजह से पॉसिबल हो पाया, तो आप लोगों को दिल से थैंक यू यार। और अपना प्यार ऐसे बनाए रखिए, जल्दी गोल्डन प्ले बटन भी मिल जाए।